दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक फ़ोन का अनबॉक्सिंग और ऑर्डर करने वाले हैं और ये एक गिव अवे कॉन्टेस्ट है जिसमें आप में से कोई एक फ़ोन के विनर हो सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम हंजला और आप सभी का Han-Marg टेक्नोलॉजी में स्वागत है। तो आइए देखते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि मेरी न्यू वीडियोस न्यू अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। और इस वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आप हो सके इस फ़ोन के विनर। फ्लिपकार्ट की पैकिंग तो अच्छी है ही, साथ ही साथ बजट के हिसाब से फ़ोन की पैकिंग भी अच्छी है। और इस साइड में फ़ोन का नाम लिखा हुआ है और इस साइड मोबाइल के कुछ स्पेसिफिकेशन है जिसमें डिस्प्ले, कैमरा, स्क्रीनशॉट, इंटरनेट, लॉक सिस्टम और मेमोरी के बारे में लिखा है। और इस फ़ोन की 6 मंथ की रिप्लेसमेंट वारंटी भी है। चलिए अभी इसे अनबॉक्स करते हैं। तो इसे यहाँ से कट करना है, कट हो जाए सिम और देखते हैं डब्बे में क्या है। तो ये रहा आपका 1.8 इंच की डिस्प्ले वाला इंटेक्स फ़ोन और देखते हैं डब्बे में क्या क्या है। तो इसमें एक चार्जर है जो 500 मिली एम्पियर की है और इसकी डिज़ाइन और वायर की क्वालिटी बहुत अच्छी है। और ये रहा एक ईयरफोन, बजट के हिसाब से बहुत ही बढ़िया है जो ब्लैक कलर में है। और ये रहा 800 mAh का लिथियम आयन बैटरी और साथ ही यूज़र मैनुअल गाइड। अब इन सबको साइड करके मोबाइल को ऑन करते हैं। किस तरफ से खुलेगा बैक कवर? तो इस तरह से मोबाइल का बैक कवर खुल चुका है। आप इसमें देख सकते हैं, इसमें है, आप देख सकते हैं इसमें 2 सिम स्लॉट दी हुई है जो 2G सपोर्ट करता है और एक मेमोरी कार्ड का स्लॉट दिया हुआ है जिससे 32 GB तक की मेमोरी कार्ड लगाई जा सकती है। और ये है हैंड फ्री स्पीकर और कैमरा। तो अब बैटरी लगाकर इसे ऑन करते हैं और ये शानदार रिंगटोन के साथ ऑन हो रहा है। तो इस तरह से ये फ़ोन ऑन हो चुका है और यहाँ पर आपको मेनू में मिल जाता है फ़ोन बुक, मैसेज, कॉल हिस्ट्री, गेम, इंटरनेट, सेटिंग और इसके साथ साथ मल्टीमीडिया के भी ऑप्शन मिलते हैं जिसमें वीडियो, ऑडियो रिकॉर्डिंग और फ़ोन व्यूअर के भी ऑप्शन अवेलेबल है। और साथ ही कुछ ख़ास फीचर भी इसमें मौजूद है जैसे कैलेंडर है, अलार्म है, कैलकुलेटर है, वर्ल्ड क्लॉक है, स्टॉप वॉच है और इसमें ब्लूटूथ भी है, टॉर्च है। और सबसे मस्त इसके फीचर ये है कि इस फ़ोन में स्क्रीनशॉट की फैसिलिटी और डाटा प्रोटेक्शन, यानी हर फोल्डर में आप लॉक लगा सकते हैं, ये फीचर भी अवेलेबल है। इस फ़ोन में आप इंटरनेट यूज़ कर सकते हैं, गेम खेल सकते हैं, MP3 सॉन्ग सुन सकते हैं, वीडियो बना सकते हैं, कैमरे से फ़ोटो खींच सकते हैं और बहुत सारे शॉर्टकट से इसमें क्रिएट कर सकते हैं। ये बातें तो मोबाइल के बारे में हो गई। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये फ़ोन आपका कैसे हो सकती है, यानी आप इस गिव अवे कॉन्टेस्ट के विनर कैसे हो सकते हैं। तो सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहाँ पर एक लिंक दी हुई है, उस पर क्लिक करना। आप जैसे ही वहाँ पर क्लिक करेंगे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा जहाँ पर आपको लॉगिन करने के लिए 2 ऑप्शन मिलेंगे। ईमेल के थ्रू भी आप लॉगिन कर सकते हैं या फिर आप अपने फेसबुक के थ्रू आप लॉगिन कर सकते हैं। आप जैसे ही इसमें लॉगिन करेंगे आपको एक दूसरा इंटरफेस ओपन होगा जहाँ पर आपको कुछ टास्क मिलेंगे। यहाँ पर आपको सब्सक्राइब हेयर का एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करना। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे एक यूट्यूब का पेज ओपन होगा। यूट्यूब पेज ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे रेड सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन प्रेस करना है ताकि आप गिव अवे कॉन्टेस्ट के पार्टिसिपेंट बन सके और आपको इसकी सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस टास्क के कंप्लीट होने के बाद वापस से आपको बैक की प्रेस करके पिछले पेज में आना है और उसके बाद फिर कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर और भी सारे टास्क दिखेंगे। उसके बाद आपको सेकंड नंबर वाले पे क्लिक करना है। सेकंड टास्क पे जैसे ही क्लिक करेंगे वहाँ पर आपको एक वीडियो ओपन होगा, उस वीडियो को लास्ट तक देखना है और फिर उसके बाद सेम प्रोसेस कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको फिर अगले टास्क पे जाना है। उसके बाद इसी तरह से जितने भी टास्क दिए हुए हैं उसे एक एक करके कंप्लीट करना है। और इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सबसे लास्ट वाला है रेफर फ्रेंड्स फॉर एक्स्ट्रा इंक्रीज, यानी आपके रेफरल पे जितने भी बंदे ऐड होंगे वो उतनी पॉइंट्स आपकी बढ़ती जाएगी और जिसकी सबसे ज़्यादा पॉइंट्स होगी वही विनर होगा। और आप इसे फेसबुक, ट्विटर, गूगल प्लस, व्हाट्सएप हर जगह आप इसे शेयर कर सकते हैं। दोस्तों एक और सबसे ज़रूरी बात यह है कि इस गिव अवे कॉन्टेस्ट में विनर को मोबाइल तभी मिलेगा जब इस गिव अवे में टोटल एंट्री 60,000 या उससे ज़्यादा होगी। अदरवाइज़ विनर को 300 का कैश वाउचर दिया जाएगा जिससे वो शॉपिंग या फिर रिचार्ज कर सकेंगे। तो दोस्तों जल्दी से इस गिव अवे कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करें और मोबाइल ले जाए।
और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके जीतने के चांसेस, आपके विनर होने के चांसेस ज़्यादा से ज़्यादा हो। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में अपने कीमती सुझाव कमेंट करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। हैव अ नाइस डे।